प्रयाग में त्रिवेणी स्नान करके भरत ने तीर्थराज की वंदना करते हुए अपनी मनोकामना प्रकट की। मैं अपना क्षत्रिय धर्म न त्याग कर अत्यंत आर्त होने के कारण आपसे भीख मांगता हूँ। न मुझे अर्थ में रुचि है, न ही धर्म काम और मोक्ष की कामना है। बस एक ही याचना है कि जन्म जन्मांतर श्री राम के चरणों में मेरा अनुराग बना रहे। भरत को त्रिवेणी के बीच से गूंजती कोमल वाणी सुनाई पड़ी, हे तात, तुम सब प्रकार से साधु हो, श्री राम के चरणों में तुम्हारा अथाह प्रेम है, तुम्हें व्यर्थ ही ग्लानी हो रही है, क्योंकि श्री राम को तुमसे अधिक कोई भी प्रिय नहीं। भरत का तन मन पुलकित हो गया। वे भरद्वाज मुनि के आश्रम पहुंचे। मुनि के चरणों में झुके ही कि मुनि ने उन्हें हृदय से लगा लिया। अर्थन धर्मन काम रुचि गति न चहूं निर्बान, जन्म जन्म रति राम पद, यह बरदानु न आन। जानहुं राम कुटिल करि मोहि, लोग कहऊ गुर साहिब द्रोही, सीता राम चरण रति मोरे, अनुदिन बढ़ऊ अनुग्रह तोरे। जलदु जनम भरी सुरति विसारऊ, जाचत जनु पवि पाहन डारऊ, चात कुरटनी घटे घटी जाई, बढ़े प्रेम सब भांति भलाई। कन कहीं बान चढ़ई जिमी चाहे, तिमि प्रियतम पद नेम निबाहे, भरत बचन सुनि माझ त्रिवेणी, भई मृदु बानी सुमंगल देनी। तात भरत तुम्ह सब विधि साधु, राम चरण अनुराग अगाधु, बाति गलानी करहु मन माही, तुम्ह सम राम ही को प्रिय नाही। हर्षु सुनि बेनी बचन अनुकूल, भरत धन्य कही धन्य सुर, हर्षित बरषहि फूल। प्रमुदित तीरथ राज निवासी, बैखानस बटु गृहि उदासी, कहहि परस पर
मिली दस पाचा भरत सने हुसीलु सुचि साचा। सुनत राम गुन ग्राम सुहाए भरद्वाज मुनि बर पहियाए। दंड प्रणाम करत मुनि देखे मूरति मंत भाग्य निज लेखे। आई उठाई लाई उर लीन है दीन्ही आशीष कृतारथ कीन है। आसनु दीन नाई सिरु बैठे चहत सकुच गृह जनु भजी बैठे। मुनि पूछब कछु यह बड़ सोचु बोले ऋषि लखि सीलु संकोचु। सुनहु भरत हम सब सुधि पाई विधि कर तब पर किछु न बसाई। गलानी जिय जनि करहु समुझि मातु करतु। तात कै कहि दो सुनहि गई गिरा मति धूती। यहु कहत भल कही ही न को लोक बेद बुध सम्मत दो। तात तुम्हार बिमल जसु गाई पाई ही लोक बेद बड़ाई। लोक वेद सम्मत सबु कहई जेहि पितु ते राजु सो लहई। राउ सत्य व्रत तुम्हि बोलाई देत राजु सुख धर्म बढ़ाई। राम गवनु बन अनरथ मूला जो सुनि सकल विश्व भई सूला। स्वभावी बस रानी अयानी करी कुचाली अंत हूँ पछितानी। हम तुम्हार अलप अपराधु कहे सो अधम अयान असाधु। करते हु राजु त तुम्ही न दोषु राम ही होत सुनत संतोषु।